तो हाँ भाई लोगों, जय सिया राम। मैं राजेश गुजर, तमन्ना महिंद्रा मोटर के राजस्थान अजमेर। और ये गाड़ी है महिंद्रा बोलेरो पिकअप BS6 है। इसमें क्या हो रहा है कि इसकी जो फ्यूल पंप होता है के अंदर गाड़ी जो कम डीजल देता है तब गाड़ी में आवाज़ आती है। किस टाइप की आती है? सुसाट पाड़ती है और गाड़ी चलते चलते बंद होने लग जाती है। इसमें क्या है, टंकी के अंदर आवाज़ आ रही है और हमने टंकी इसकी खोली है। टंकी की हालत आप देख ही रहे हो, बहुत ज़्यादा वो ख़राब हो रखी है। जैसा लग रहा है ऊपर से इसमें डीजल जुड़ा हुआ है क्या, और पूरी टंकी मिट्टी से भरी हुई है। तो इसकी जो फ्यूल पंप मोटर है वो ऐसा लग रहा है कि जाम चल रही है। तो इसकी जो फ्यूल पंप मोटर है तो हम खोल के एक बार बाहर निकाल के देखते हैं इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है, क्या है, कचरा है, पानी है, मिट्टी है, क्या जमा हुआ है, किस कारण से इसमें दिक्कत आ रही है। तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक और कमेंट और शेयर और फॉलो जरूर करें। मैं राजेश गुजर, तमन्ना महिंद्रा मोटर के राजस्थान अजमेर से। और हमारे पास BS6 गाड़ी हो, BS4 गाड़ी हो, पिकअप वगैरह सब गाड़ियों का कार्य किया जाता है। और DPA PGR वगैरह भी सर्विस किया जाता है। वाजुब दाम वाजुब रेट, यूनियन पार्ट डालते हैं। महिंद्रा का काम है, महिंद्रा का ओरिजिनल पार्ट ही डालते हैं अपन, सारा काम ओरिजिनल होता है। तो अब क्या है कि इसकी फिटिंग खुल चुकी है। फिटिंग ये ऊपर की जो केप आती है वो प्लेट आती है। और ये इसकी जो फ्यूल पंप मोटर है इसको अपन बाहर काटें। इसमें क्या पोजीशन आती है, इसके अंदर नीचे कुछ पानी जमा हुआ भी है और ऊपर ऐसा लग रहा है मिट्टी भी है। देखना इसकी जो फ्यूल पंप है मोटर है इसको पूरी एक बार अलग कर देते हैं। अलग करने के बाद इसमें कचरा है या नहीं, जाली के अंदर क्या पोजीशन है। ये तो इसका क्या गेज है, जो अपना गाड़ी के अंदर फ्यूल गेज बताता है, वो गेज बोलते हैं इसको। इसके अंदर क्या बहुत ज़्यादा ऐसा लग रहा है कि मिट्टी बहुत ज़्यादा जम रखी है। अंदर की पोजीशन हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है। गाड़ी वाले से ही मिलाएंगे आपको, हालत ख़राब है। तो ये देखो, हो ये देखिए ये कंडीशन हो रही है वैसा। अरे भाई साहब उठी लाओ, देखो था गाड़ी में मिट्टी जम रही है। इस कारण अगर किसी भी भाई की गाड़ी के अंदर फ्यूल पंप मोटर के अंदर टंकी में आवाज़ आती हो, चुचाड़ पाड़ती हो, उसकी फ्यूल पंप टंकी खुलाई। जैसे भाई साहब आके आप बोला कि बोले मेरी टंकी में आवाज़ आ रही है, फिर इन्होंने बोला यार मिट्टी आ सकती है। तो ये इसी तरह आप भी ध्यान रखें, समझदारी का काम करें कि टंकी के इस मिट्टी के कारण मोटर भी बोल सकती है, नोजल भी बोल सकता है, मेंटेनेंस यूनिट सेंसर बोल सकता है, हाई प्रेशर पंप भी बोल सकता है। जैसे इस भाई ने बताया उसी तरह आप भी कोई भी गाड़ी में अगर आवाज़ आए तो मोटर खुला के सफाई करा सकते हो। जैसे अभी मैंने साफ़ कर रहा हूँ, इसकी साफ़ करने के बाद बिल्कुल गाड़ी एकदम मक्खन चलेगी, परफेक्ट हो जाएगी गाड़ी। तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक और कमेंट और शेयर में जरूर करें। जो टेप है हम टेप बता रहे हैं इसकी। इसमें क्या होता है, ये डीजल है पूरा नहीं खींच पाती है। फिर जाली साफ करने के बाद बिल्कुल एकदम मक्खन चलेगी गाड़ी। तो इसकी पहले पूरी टंकी की हम सर्विस करेंगे, क्योंकि अंदर भी इसके अंदर मिट्टी हो रखी है, डीजल हो रखा है। ये तो बंदी का अंदर दिखा ये अंदर भी मिट्टी हो रखी है, डीजल हो रखा है। पूरी टंकी साफ करेंगे, साफ करने के बाद फिर दिखाता हूँ आपको क्या पोजीशन होती है मोटर।